हेलो दोस्तों, आज हम सनडिस्क के 128 GB मेमोरी कार्ड का अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। ये सनडिस्क के 128 GB का मेमोरी कार्ड है। तो चलिए पहले से देख लेते। चलिए इसे पहले खोलते हैं और देखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं फोकस करने की कोशिश कर रहा हूँ। ये 128 GB मेमोरी कार्ड है, A1 सनडिस्क अल्ट्रा। आप स्पेसिफिकेशन देख सकते हैं। प्राइस 10 ईयर की वारंटी के साथ आता है। ये मेड इन चाइना। आप सनडिस्क का ऑफिशियल ऐप डाउनलोड करके भी इसे चेक कर सकते हैं। इसमें 128 GB का स्टोरेज आता है, लेकिन इसमें फ्री 119 GB रहता है। इसके साथ आपको एक ये भी एडेप्टर मिल जाता है, कार्ड एडेप्टर, अगर कैमरा वैमरा में इस सब में लगाना हो। लेकिन इसके साथ मुझे एक स्क्रैच कूपन भी मिला था। आप सनडिस्क के वेबसाइट पर जाके इस कूपन को डाल के जीत भी सकते हैं लैपटॉप। ये देखिए, इसमें इसका प्राइस 3900 लिखा है, पर मुझे ये 1500 में मिला है। आप भी इसे ले सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। इससे पहले मैं इसका 64 GB यूज़ कर रहा था, वो बहुत दिन तक चला था। आप जैसा देख सकते हैं, ये मेड इन चाइना। ये कार्ड इसका एडिटर हो गया।